एक गुंडे ने हीरो के मम्मी पापा और उसकी सेटिंग को किडनैप कर लिया था। उस गुंडे ने गुस्से में आकर गोली चला दी। लड़की ने अपने बॉयफ्रेंड शिवा को आवाज लगाई। बहुत दूर तक वह आवाज शिवा के कानों में जा पहुंची। बुलेट बहुत तेजी से जा रही थी। शिवा के पापा ने गाना गाना शुरू कर दिया, पिंकी पिंकी पोंकी, फादर है रे डोंकी। हॉस्पिटल के बेड पर पड़े शिवा के कानों में अपने बचपन का यह गाना पहुंचा। उसे होश आ गया और वह उठकर पुशअप्स करने लगा। मैंने तो अपने खून के आंसू रोक लिए, पर डॉक्टर यह देखकर चौंक गया। उसके पापा लगातार पिंकी पिंकी पोंकी कर रहे थे। शिवा ने जूते पहने और फिर जैकेट पहनकर आराम से गन तैयार की। एनर्जी के लिए बूस्ट खाकर वह फुल टू रेडी हो गया। धन्य है ऐसे डायरेक्टर को कि बुलेट अभी भी